आज अपने पास है बड़े बड़े मशीन और हम आ गए हम अपने इंजीनियर कॉलेज में। सबसे पहले तो हमको ड्रिलिंग मशीन बनाते याद है। तो गाइस इससे अपन नीचे ऊपर कर सकते हैं इसको, और इसमें कुछ भी चीजें रख करके आप होल्ड कर सकते हैं गाइस। चलो अब अपन देखते हैं एक मशीन। ये है एक मशीन गाइस, ये ट्रक है। तो गाइस अपन इसको खोल करके देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। तो गाइस ये खोल करके ये देखो, बहुत सारे बड़े बड़े, और एक मोटर भी है गाड़ी, इसमें मोटर भी है। देखो ये मोटर है, और इसमें से देखो कैमरा अंदर लगा है इसके। हाँ ये तो गाइस ये मशीन, और अपन देख सकते हैं ये उसका कटर, ये उसका कटर, और ये गियर बनते उसके कटर के। तो गाइस ये बहुत ही बड़ी मशीन है, और इसमें सब कुछ अपन गियर बना सकते हैं। और इधर आ जाओ, देखो इससे और गियर बनते हैं। तो गाइस यहाँ पे बहुत सारे मशीन देख सकते हैं। अगर वीडियो में मिलते हैं तब तक के हाफिज़। लाइक सब्सक्राइब शेयर भी करना, बेल आइकन भी।